Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear student. This is Masood here, and you are watching my YouTube channel, Learn English with Masood. Student, this is a very important video for the learning of verb correction with respect to different combination of tenses. This is especially for the student of MBCAT and FSC. So let's get started. Combination of tenses. Possible combinations of tenses. First of all, let's discuss with present tense how we can use. Here we have thinks. This is present tense. ये हमारा present tense है. और इस present tense के बाद आप use कर सकते हो present tense. यानी perfect tense use हो सकता है. इसी तरह present tense के बाद आपकी जो past tense है, he lost his books. ये भी use हो सकता है. He thinks that he will get good marks. वो समझता है कि वो अच्छे नंबर हासिल कर लेगा. So we can use present with present, present with past, and present with future. Then we have combination in past tense. In past tense, like he thought that he had made a mistake. This is past perfect. In the combination of past indefinite with past perfect. He thought that he would get good marks. Now this is a modal verb and it is used with bare infinitive in past tense. Then he thought, again past tense, he wrote wrong answers. So this is past indefinite with past indefinite and past indefinite with modal verb. And past indefinite with past perfect. This is a possible combination. Next one. Next one, he said. Here we have past indefinite. Okay. And this is present indefinite. Water keeps its level. So this is universal truth. Actually, universal truth jo hai, वो आप यूज कर सकते हो इन पास्ट टेंस में. इसका हम कोई टेंस जो है वो अप्लाई नहीं करेंगे. दिस इज यूनिवर्सल ट्रूथ. यूनिवर्सल ट्रूथ फैक्ट आ जाए आपका, ठीक है, आप यूज करें उसमें प्रोवर्ब्स, कोई मुहावरा आ जाए या कुछ साइंटिफिक कैलकुलेशन हो तो उसको आप पास्ट टेंस के साथ यूज कर सकते हैं. इसमें वेन यूज हो सकता है, कंजक्शन बिफोर यूज हो सकता है और आफ्टर भी यूज हो सकता है. He will get a job. He will get a job. ये future indefinite है. When he gets his degree. जब वो अपनी degree हासिल कर लेगा. Examiner आपको यहाँ पर filling the blanks दे सकता है. ठीक है, अगर उसने ये दिया हुआ है तो आपको यहाँ पर दे सकता है. तो आप इस future tense के साथ present tense use करोगे. Then he will get there. ठीक है, बिफोर द बेल रिंग्स, घंटी बजने से पहले वो वहां पहुंच जाएगा. यहां पर आपने यूज किया वेन, अब इसी तरह बिफोर के साथ भी कॉम्बिनेशन आपका आ गया. बिफोर द बेल रिंग्स ही विल गेट देयर. इसी सेंटेंस को इस तरह भी लिखा जा सकता है, लेकिन इसमें जो कंजक्शन है वो शुरू में आ गया. दिस इज योर सबॉर्डिनेट कंजक्शन. आफ्टर अब यूज करेंगे. आफ्टर ही हैड बॉट न्यू क्लोथ्स. ठीक है, ये पास्ट परफेक्ट है, इसमें हमने आफ्टर यूज किया. He came home, फिर वो घर वापस आए. So, with the combination of will, with the combination of rings, with the combination of had bought, you can use past indefinite, future indefinite, and present definite. Is it clear? This is very important. Learn it and keep it in your mind. Then हमारे पास एक है जी zero condition. Zero conditional sentences आपको पता है, इसमें हम general truth, fact, universal truth, scientific conclusion यूज करते हैं. इसमें हमारी एक if clause है और जो second clause है वो हमारी main clause जो है वो, ये आगे भी आ सकती है, पीछे भी आ सकती है. जो हमारी if clause होगी उसमें हम present definite यूज कर रहे हैं. If water reaches 100 degree तक पहुंच जाता है, it boils, तो ये उबलना शुरू हो जाएगा. English में हम इसको करेंगे it boils. If one is healthy, अगर कोई इंसान सेहतमंद है या होगा, nothing is lost, तो उसका कुछ भी जाया नहीं होगा. Grass gets wet when it rains, बारिश होगी तो घास के ऊपर पानी आ जाएगा.
प्लांट्स डाई इफ वी इफ यू डोंट वाटर देम, अगर आप उसे पानी नहीं देंगे तो वो क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे. प्लांट्स डाई इफ यू डोंट वाटर देम. सो दिस इज जीरो कंडीशनल एंड वेरी इंपॉर्टेंट. इसको आप अच्छी तरह से डन करें कि इसके अंदर कौन कौन से टेंसेस जो है वो प्रेजेंट के यूज हो सकते हैं. जी नेक्स्ट हमारे पास है जी इंपेरेटिव सेंटेंस, जिसमें हम कुछ ऑर्डर देते हैं या एडवाइस करते हैं. लाइक इफ यू वांट टू बी अ डॉक्टर, अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हो तो क्या करना है आपने, वर्क हार्ड. वर्क हार्ड इफ यू वांट टू बी अ डॉक्टर, इसको हम शुरू में भी लेके आ सकते हैं वर्क हार्ड, ठीक है. दिस इज योर इंपेरेटिव. और उसके बाद हमने कहा इफ यू वांट टू बी अ डॉक्टर. ईट हेल्दी फूड If you want to be a doctor, अब यहां पर भी आपकी blank आ सकती है, यहां पर भी आ सकती है. If you want to be healthy, ठीक है. अब यहां पर ये जो if वाली क्लास थी उसको शुरू में लिख लिया. Eat healthy food, और जो आपकी second अरे जो आपकी main क्लास थी वो यहां पर हमारी eat healthy food है. जी अब very important slide है जी आपके लिए. First conditional में आपने ये देखना है कि इसके साथ हम कौन कौन से कॉम्बिनेशन दे सकते हैं. तो एक पहला कॉम्बिनेशन आपका आ गया प्रेजेंट इंडेफिनेट विद फ्यूचर इंडेफिनेट, ठीक है. इसी तरह हम विल और शैल भी यूज कर सकते हैं. इफ ही वर्क्स हार्ड शी विल सक्सीड. अब जरूरी नहीं है कि विल शैल हो, आपके प्रेजेंट इंडेफिनेट में फर्स्ट कंडीशन में आप इसमें मॉडल वर्ब भी यूज कर सकते हो, कैन सक्सीड. इफ शी वर्क्स हार्ड शी कैन सक्सीड, तो मेहनत कर सकती है. If she works hard, she should succeed. उसे मेहनत करनी चाहिए, यहाँ पर हमने मॉडल वर्ब यूज कर लिया should. और if she works hard, she may succeed. हो सकता है वो पास हो जाए. Then if she works hard, she must succeed. मेहनत करती है तो उसे जरूर कामयाब हो जाना चाहिए. और फिर क्लास वन है जिसमें हम ये ought to यूज करते हैं. ये ought to जो है ये आपने याद रखना है, this is equal to ये शुड के बराबर है. लेकिन जब हम शुड यूज करते हैं तो उसके साथ हम आगे मॉडल वर्ब लगा देते हैं, लेकिन इसके साथ हम यहाँ पर टू लगा रहे हो, ठीक है. इसके साथ टू लगेगा, फॉर्म आपकी दोनों की सेम है, सक्सीड और यहाँ पर भी सक्सीड है. सो दिस इज पॉसिबल कॉम्बिनेशन विद कंडीशनल सेंटेंस, आप इसमें यूज कर सकते हैं. एग्जामिनर आपको फिल इन द ब्लैंक्स में पहले वाला भी दे सकता है ब्लैंक और सेकंड वाला भी दे सकता है. नेक्स्ट हमारे पास है जी सेकंड कंडीशनल, ठीक है. इफ ही टुक द एग्जाम ही वुड पास, ठीक हो गया. इफ ही टुक द एग्जाम ही कुड पास, जिस तरह आप वुड यूज कर सकते हो ना, इसी तरह आप कुड भी यूज कर सकते हो. इसी तरह आपके पास वुड भी यूज हो सकता है, ठीक है. इफ ही इनफॉर्म्ड अस वी वुड रीच, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह आपने ये पहले वाले सेंटेंस में यूज किया सेम, तो ये दोनों जो है वो सेम हो गया. दोनों में हमने मॉडल वर्ब यूज कर लिया, क्लियर. इफ यू चीटेड, चीटेड पास इंडेफिनेट है, अगेन हमने वी वुड इन्फॉर्म द पुलिस. इफ यू टोल्ड मी, अगर तुम मुझे बताते आई कुड इन्फॉर्म द पुलिस. इफ यू ट्रस्टेड मी आई माइट इन्फॉर्म द पुलिस. अब ये जो माइट है तो माइट हम उस वक्त यूज करते हैं जब हम पास्ट की बात करके प्रेजेंट में ले आते हैं. जैसे अगर तुम मुझ पर इतबार करते आई माइट इन्फॉर्म द पुलिस, तो मैं पुलिस को इन्फॉर्म कर देता. इफ ही वॉज इन्वाइटेड, ये जनाब पैसे वाइज है, एंड ही शुड कम, तो वो जरूर आ जाता. यहां पर आप शुड कम के साथ उसी तरह यूज करें. अब कुछ फॉर्म्स ऑफ वर्ब्स हैं जिनको आपने अच्छी तरह अपने ज़हन में बिठाना है. यहां पर हमने यूज किया है, ठीक है. अब ये हमारी फर्स्ट फॉर्म है सिंपल प्रेजेंट, और ये हमारी मॉडिफाइड है जो हम ही शीड के लिए यूज करेंगे. अब इन दोनों की जो फॉर्म होगी वो सेकंड हैड होगी, और फिर इन दोनों की जो हमारी थर्ड फॉर्म होगी वो भी हैड होगी. और जब हम पास्ट पार्टिसिपल यूज करेंगे तो हैड होगा, यानी इसके साथ एक और हैड वर्ब होगा. लेकिन जब हम सिंपल पास्ट यूज करेंगे तो उसके साथ कोई वर्ब नहीं होगा. फिर लास्ट में हैविंग, दिस इज प्रेजेंट पार्टिसिपल. इसको अच्छी तरह समझें, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द स्टूडेंट ऑफ एमडीकैट, फॉर द स्टूडेंट ऑफ एफएससी, ओके. अब देखें जिस तरह हम लिखते हैं ना, आई हैव आई राइट, तो अगर मैं लिखता हूं ही हैज तो ही राइट्स आ जाता है. इसी तरह ही रोट आई रोट,
और आई हैव रिटन, ही हैज रिटन, सबके साथ थर्ड फॉर्म आ जाएगी और राइटिंग की हमारी प्रेजेंट पार्टिसिपल हो जाएगी। अब सेम इज द केस विद बी फॉर्म ऑफ वर्ब, ये भी हमारा वर्ब यहाँ पर है, फर्स्ट फॉर्म है, इसकी सेकंड वाज वर हो जाएगी और थर्ड बीन, और बीन के बाद यहाँ पर बीइंग आ जाएगी। ये जो फॉर्म है इसको आपने बड़ी अच्छी तरह याद रखना है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जब आप इसको यूज करते हो तो आप इसको शायद समझते हो कि ये हमारा हेल्पिंग वर्ब है, लेकिन ये एज ए वर्ब भी यूज होती है। अब ये देखें, यहाँ पर मैंने यूज किया इफ आई हैड मोर मनी। अब ये जो हैड है ये देखें, ये केला यूज हो रहा है, और ये वाला जो हैड है ये पास्ट पार्टिसिपल नहीं है, ये आपका ये वाला हैड है, ये वाला, ठीक है। तो दीज आर सेम पास्ट इंडेफिनिट। अब जब हमने सेकंड कंडीशन पूरी की तो आगे देखें आपके पास वुड बाय आ गया, ओके। अब नेक्स्ट ये वाला जो हैड है ये हमारा हेल्पिंग वर्ब है, और ये वाला जो हैड हमने यूज किया है ये हमारा थर्ड फॉर्म है, और ये वाला है। क्लियर हो गया पॉइंट दिस वन। अब बिल्कुल इसी तरह इफ ही हैड सेव्ड द मनी, ठीक है, इफ ही हैड द मनी, इफ ही हैड हैड मोर मनी, अब इसके बाद आपने थर्ड कंडीशन पूरी कर दी, वुड हैव गॉट। अब एग्जामिनर आपको ये दे दे, ये वाला पार्ट दे सकता है, तो आपने ये वाला चूज करना है, अगर आपने ये वाला पार्ट चूज किया तो ये वाला करना होगा। क्लियर, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब नेक्स्ट देखें, इफ ही हैड प्लेड, बिल्कुल इसी तरह ये दोनों सेम है, दोनों पास्ट परफेक्ट के साथ हैं, वी वुड हैव वॉन द मैच, तो मैच जीत। If I had been rich, अगर मैं अमीर होता, if I were rich, ठीक है, ये unreal condition में आ गया, ये real condition में आ गया, तो आगे आपकी form कौन सी use हो रही है, would have bought a new house, third condition use हो रही है। इसी तरह आपने एक sentence पढ़ा होगा using the scientific में, if you had been born 200 years ago, अगर आप 200 साल पहले पैदा हुए होते, you would have had about one chance in eight of living to be 1 year old, तुम आठ बच्चों में से एक खुशकिस्मत होते जो के बच जाते। So this is your third conditional sentence. Clear हो गया point? You still have any question? You can put your question in the comment box. और अगर समझ आ जाती है आपको तो फिर भी comment किया करें कि सर इसकी अच्छी तरह समझ आई है या नहीं आई है। थर्ड कंडीशन में देखें, आपने यूज किया है पास्ट परफेक्ट, बहुत इजी है, यहाँ पर आपके सामने आ रहा है हैड प्लेड, और उसके बाद आपने वुड हैव वन यूज कर दिया, इसके बाद हैड बिन आ गया है, ठीक है, ये उसी तरह इफ ही हैड बिन रिच ही वुड हैव गॉट, ये जो बीन है आपने अभी पीछे देखा पिछली स्लाइड में, तो वहां पर हम इसे एज ए थर्ड फॉर्म यूज कर रहे थे, ठीक है, बी वॉज बीन, तो उस तरह हमारा आगे देखें वुड हैव आ गया। Had it been someone else, had को शुरू में भी लगाते हैं, ये आपकी if की जगह पर use होता है, और ये third condition में use होगा, second में use नहीं होगा। More someone else, I could easily have wangled 10 rupees, ये आपने God be praised में ये sentence पढ़ा है, जहां पर वो जो cobbler है मौलवी अबुल से बातें कर रहा होता। If I were you, अगर मैं तुम्हारी जगह होता, I would have bought the house. If I had been invited, अगर मुझे दावत दी गई होती, I could have come, ठीक है? इसमें अगर आप might use करते हैं ना, तो ये present में आ जाता है, ठीक है? If he had had more money, I might have bought another house. तो अब यहाँ पर अगर आप now use करें, तो मैं अब एक और नया घर खरीद लेता। तो यहाँ पर आप another house के बाद now use करें, और आपका वो present में आ जाएगा। अगर आप उसको नहीं भी पढ़ते हैं तो आपको पता चल जाएगा ये प्रेजेंट की बात कर रहे हैं। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट, अब कुछ नेक्स्ट में आप क्वेश्चन करते हैं, तो ध्यान से आपने देखा है कि यहां हमारे पास आ गया इफ इट इज नॉट सनी, ठीक है, टुमारो है, तो यहां पर हम क्या यूज करेंगे, वी कैन, वी कुड, वी वुड, वी शैल, इज आ गया है तो हम क्या यूज करेंगे, यस हम यूज करेंगे शैल यूज करेंगे, ठीक है, कैन भी यूज नहीं होगा और आपका कुड भी यूज नहीं होगा, वुड भी यूज नहीं होगा, यहां पर आप शैल यूज कर रहे हैं। क्लियर हो गया पॉइंट, वेल डन। इफ इट इज नॉट सनी, वी शैल हैव एन अम्ब्रेला। जी, वी डैश रीच्ड है। अब यहां हमने देखना है बिफोर इट रेन्स लिखा हुआ है, ठीक है,
वी डी कैन तो यूज नहीं हो सकता, मे हैव भी यूज नहीं हो सकता, या वुड हैव यूज हो सकता है, तो इट रेन फोर इट रेन वी शेल हैव रीच्ड, ये आपका जो फ्यूचर परफेक्ट है ये यूज हो सकता है इसके साथ, और आप उसके साथ प्रेजेंट यूज कर लोगे. क्लियर? यस. वी शैल हैव रीच द स्टेशन बिफोर इट रेन्स, ये दोनों कॉम्बिनेशन याद रखने हैं, वो आप एग्जामिनर को भी इसमें कर सकते. अब देखिए यहां पर हैड आई बिकम अ डॉक्टर, अब ये हैड शुरू में आ गया है तो ये जनाब आपकी थर्ड कंडीशन बन गई है, तो कैन भी आपका आउट हो गया. ठीक है, कैन तो यूज नहीं होगा ना, इसी तरह विल भी यूज नहीं होगा, और आपके पास वुड हैव यूज हो सकता है, और ये आपका जो शेल है ये भी आउट हो गया, तो हम इसको रखते हैं सेव, तो दैट इज वुड हैव यूज. This is very important video for the student of first year. इसको अच्छी तरह देखें, अगर समझ नहीं आती है तो बेटा आप मुझे comment करके पूछ सकते हो. Had I become a doctor, I would have treated the poor free. जी, next हमारे पास we finish the job before it is. ठीक है, might have, could have, would have, shall have. Again we shall have finish. Yes, might have out हो गया, would be आपका out हो गया, would be आपका out हो गया, and we have shall have finish. ठीक है, shall have finish, ये कौन सा है, ये future का है, और ये आपका present का आ गया. We shall have finished the job before it rains. Well done, you have chosen well. Next, if I were you, अगर मैं तुम्हारी जगह होता, I might have caught the thief. ये past की बात हो रही है. Would have, will have, shall have. तो यहाँ पर आपके पास possibility के लिए ये तो दो out हो गए ना, ये दोनों आपके out हो गए, ये भी out हो गया, and might be out हो गया, and we are left with would have. तो मैं आप उसकी जगह पर पकड़ सकता था. Clear? Yes. The next one, question number 6. जी, इम्पॉर्टेंट है, थोड़ी सारी इसके अंदर क्वेश्चन है ताकि आपको लर्निंग हो जाए, इसको दो तीन दफा देखें, स्किप ना किया करें और लर्न किया करें, इसके अंदर थोड़ी देख लिया करें लेकिन स्किप ना किया करें. ये ग्रामर है, कोई वीडियो या मूवी नहीं है जिसमें आपको समझ आ जाए. ठीक है, इफ वी कैन मेक इनफ स्मोक, मेक इनफ नॉइस टिल द सन, यस टिल द सन गोज डाउन, दे यस समवेयर एल्स परहैप्स, सो दे विल सेटल समवेयर. तो यहां पर वो टिल द सन गोज है, तो यहाँ पर हम चार ही यूज कर सकते हैं, गोज नहीं यूज होगा क्योंकि ये सिंगुलर है सन, वेंट पास्ट है क्योंकि ये प्रेजेंट यूज हुआ है, और गॉन यहाँ पर यूज हुआ है, और यहाँ हेल्पिंग वर्ब कोई नहीं है. सो वी आर लेफ्ट विथ चार्ली गोज, यस द सन गोज डाउन, ये आपका माइल्ड अटैक ऑफ लोकस्ट में सेंटेंस यूज हुआ है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द स्टूडेंट ऑफ एनएमडी कैट. नेक्स्ट वन, If he had not stolen, अगर उसने चोरी ना की होती, he, जी, वो गिरफ्तार ना होता, shall not be arrested, should not be arrested, would not been arrested, would have not been arrested, or will not. So, Charlie is the right option. If he had not stolen, he would have not been arrested. This is your passive voice sentence, and the first one is active voice. ठीक है? एक्टिवाइज में हमने क्या यूज करना है, वुड हैव नॉट बीन अरेस्टेड. इफ यू वर रिच, अगर तुम अमीर होते, यू डैश नॉट बी इन सच कंडीशन, तो तुम इस तरह ना होते. अब ये पास्ट है तो यहां हमारे पास शुड है, शुड नॉट बी, कैन नॉट बी, सो वी विल यूज वुड, तुम इस तरह की हालत में ना होते. अगर यहां पर माइट होता तो माइट भी आप यूज कर सकते हैं क्योंकि बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट प्रेजेंट टेंस. अब यहां पर हम बात कर रहे हैं पास्ट टेंस की. नंबर 9, इफ दे वर फास्टर, अगर वो बहुत जल्द भागते, जल्दी जाते, दे डैश रीच देयर इन टाइम, कैन हैव तो नहीं यूज होगा, कुड हैव यूज हो सकता है, विल हैव यूज नहीं होगा, शैल भी नहीं यूज होगा, सो इट्स वेरी इजी, वी कैन यूज कुड हैव रीच्ड. यू कैन ऑल्सो मार्क द बबल शीट
इन माई वेबसाइट, वहाँ पर जाकर आप बबल शीट भी यूज़ कर सकते हो, सेंचुरी ग्रामर इन यूज़ में चले जाएँ, क्वेश्चन नंबर डे में चले जाएँ, आगे सिर्फ बाय मसूद लिखें और आपके सामने बबल वर्कशीट आ जाएँ, इसी तरह आप वहाँ पर मार्क कर सकते हो। जी नेक्स्ट है जी, हैड ही, हैड शुरू में आ गया, इसका मतलब हमारे पास आगे आ गया, कुड हैव पास्ट दे देखें लिखा हुआ है, ठीक है, ये हमारा कुड हैव पास्ट है, इसको हम यहाँ यूज कर सकते हैं। फिर इसके बाद हमारा इफ ही हैड है तो टुक भी यूज नहीं होगा, टेक्स भी नहीं होगा, तो वी आर लेफ्ट विद टेक का, क्लियर, दैट्स इट। हैड ही टेकन द एग्जाम ही कुड हैव पास्ट इट, ठीक है, दिस इज थर्ड कंडीशनल सेंटेंस। सीक्वेंस ऑफ कंडीशनल सेंटेंसेस में कुछ एनएमडी कैट में स्पॉट द एरर के सेंटेंस आते हैं, यहाँ पर देखें थॉट लिखा हुआ है, दैट है, आगे हैज लिखा हुआ है, तो इसमें आपने एरर मार्क करना है, तो एरर आपका मार्क हुआ तो ये कौन सा आपका बीटा यहाँ मार्क हो जाता है, ठीक है। इसी तरह एक और सेंटेंस है, इसे देखें, इफ ही हैड वर्कड ही कैन गेट गुड मार्क्स, यहाँ पर आपका चाली एरर मार्क हो जाता है। लास्ट में देखें, इफ ही हैड वर्कड हार्ड, हैड वर्कड है तो यहाँ पर कुड हैव होना चाहिए था, ठीक है, इन्हीं कंडीशनल सेंटेंसेस को वो यहाँ पर भी यूज कर सकते हैं। तो ये उसके आंसर्स हैं, ही थॉट दैट ही हैज, तो यहाँ पर आपका जो है एरर हम मार्क करेंगे बीटा, फिर हम मार्क करेंगे अगेन चार्ली, और फिर हमारा जो थर्ड था वो भी हमारा चार्ली ही था, ठीक है। दिस इज for the student of MDCAT. So this is a very important verb correction with respect to combination of different tenses, with respect to conditional sentences. And if you still have any question with respect to any sentence, you can put your question in the comment box. I'll upload another video for you. Thank you. Have a nice day.